गुड मॉर्निंग एवरीवन, और स्वागत है आप सभी का मेरे आज के नए व्लॉग में। तो अभी सुबह मैं आज वर्कआउट करने के लिए आया था जिम में, और आज हमने पोस्ट डे की वर्कआउट करी है। शाम को मैं दोबारा से जिम में आऊँगा और आज की जो वीडियो है उसका मेन टॉपिक आर्म रेस्लिंग की वर्कआउट है। पोस्ट डे पे वही मैंने अपने चेस्ट और ट्राइसेप्स की वर्कआउट करी थी। चेस्ट पे मैंने 3 मूवमेंट्स लगाए, ट्राइसेप्स की भी 3 मूवमेंट्स। अभी फिलहाल हम घर जाएंगे, घर जाके फिर अपना ब्रेकफास्ट बनाएंगे, और उसके बाद में लगभग 1-2 घंटे बाद मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करूँगा जो कि मैंने आज जिम में रियलाइज़ करी है। एक मिस्टेक है जो कि मैं काफ़ी टाइम से कर रहा था, और उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। और प्री वर्कआउट और पोस्ट वर्कआउट में एक केला मिल लेता हूँ। वर्कआउट से पहले मैंने एक केला खा लिया था, वर्कआउट के बाद में एक केला, तो कार्ब्स का अमाउंट काफ़ी हो जाएगा। और साथ में एक स्कूप वे प्रोटीन जो कि मैं घर से कैरी करके लाता हूँ अपने प्रोटीन शेक में। तो try to play but you're never gonna beat me, look the other way, what I'm doing ain't easy, bloody hands stained from the people who deceive me, muddy hands break through the chains, go free me, looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train, I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, You could try to play it, but you're never gonna beat me, look the other way, what I'm doing ain't easy, bloody hands stained from the people who deceive me, muddy hands break through the chains, go free me. Like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they drive the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time. You got one shot, you got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. सो अभी रिसेंटली मैंने इंस्टाग्राम पे एक रील अपलोड करी थी, तो उसमें मैंने एक ट्रांजिशन परफॉर्म करी थी, उसको मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ। लाइटर कहाँ, लाइटर? सो आज की वीडियो की सबसे पहली टिप, आप समर टाइम में अपना प्रोटीन गोल जितना जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना स्टार्ट कर दोगे मॉर्निंग से, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। विंटर में आपकी एपेटाइट काफ़ी अच्छी होती है, पर समर में आपकी एपेटाइट लॉस होना काफ़ी कॉमन सी चीज़ है। गर्मी में हमको भूख इतनी कम क्यों लगती है, उसके 2 रीज़न है। सबसे पहला ये कि सर्दी के टाइम में, विंटर सीजन में, हमारी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए, जो गर्म रखने के लिए हमारी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा फूड की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि वो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर पाए। बट समर में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, तो उसको ऐसा नहीं करना पड़ता, इसलिए उसको फूड की नीड कम होती है। सेकेंडली, हमारी जो बॉडी है वो गर्मी में स्वेटिंग के जरिए हमारे बॉडी का जो वाटर है उसको यूज़ करती है, हमारी बॉडी को टेम्परेचर को कम करने के लिए, एज ए पसीने की तरीके से हमारी बॉडी को टेम्परेचर को कम करने के लिए वो पसीने का यूज़ करती है। तो हमारी बॉडी से जो वाटर है वो बाहर निकल जाता है। अब हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट किस चीज़ की है, खाने की या फिर पानी की? तो हमारी बॉडी जिस चीज़ की नीड है उस चीज़ को कंप्लीट करने के लिए हमारी बॉडी हमको कहेगी पानी पियो, और पानी पीने की वजह से आपको भूख कम लगेगी।
बॉडी को जिस चीज़ की नीड होती है वो उस चीज़ को यूज़ करती है। तो इसलिए गर्मी में आप जितना जल्दी अपना प्रोटीन कंप्लीट करना स्टार्ट कर दोगे मॉर्निंग से ही, उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, वरना आप रात के सोने तक अपने प्रोटीन गोल को हिट नहीं कर पाओगे। तो आज की जो सेकंड टिप है वो प्रोग्रेसिव ओवरलोड को लेकर है। सो प्रोग्रेसिव ओवरलोड अगर आपको नहीं पता तो वो ये होता है कि आप जिम में अपनी वर्कआउट परफॉर्म कर रहे हो और आप डे बाई डे या फिर वीक बाई वीक अपनी परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर रहे हो। वो किसी भी वे में हो सकता है, आप एक एक रैप्स इंक्रीज करके भी कर सकते हो या फिर एक एक केजी टू केजी इंक्रीज करके भी कर सकते हो। तो इसको हम कहते हैं प्रोग्रेसिव ओवरलोड। बट मैं मिस्टेक क्या कर रहा था वो ये था कि 80 केजी पे 10 या 12 रैप्स मारता हूँ, जो कि काफ़ी सही है। बट उसके बाद में जब मैं नेक्स्ट सेट के लिए जाता हूँ तो मैं वेट इंक्रीज करता हूँ, सीधे 10 केजी इंक्रीज़ कर देता हूँ। और उसके बाद में मेरे मॉर्निंग में बात करूँ तो मॉर्निंग में रैप्स आते हैं मेरे अबाउट 6 to 7 और इवनिंग में आते हैं मेरे 8 to 9, जो कि काफ़ी टाइम से कॉन्स्टेंट है। एक चीज़ जो मैं गलती कर रहा था, मैं 80 केजी के बाद में सीधे 90 केजी पे जंप ले रहा था, पर मुझे करना क्या है, 80 केजी के बाद में अगर मेरे 90 केजी पे वेट नहीं आ पा रहे हैं ज़्यादा तो मैं 85 केजी पे ला सकता हूँ, क्योंकि आज मैंने सुबह किया तो मैंने 80 केजी के बाद में 2.5 केजी इंक्रीज़ करा इंस्टेड ऑफ एडिंग 5 केजी ऑन बोथ साइड्स। एंजॉय योर मील। 3 आवर्स लेटर लंच में जो आज मेरे पास में है चिकन एज यूजुअल 150 ग्राम चिकन हो गया, क्योंकि हमारा आज का लगभग 70% प्रोटीन काउंट कंप्लीट हो जाएगा। और सो आज की वीडियो में मुझे एक पॉइंट और नोट करना था कि जैसे आर्म रेस्टिंग वगैरह की प्रैक्टिस करते हैं और अगर नहीं भी करते हैं थिंक तब भी आप एक सप्लीमेंट है जिसको आप यूज़ कर सकते हो, वो है फिश ऑयल। फिश ऑयल में इस टाइम हेल्थ कार्ड ले रहा हूँ, मसल बेस के नहीं ले रहा, वैसे बुरा तो नहीं मानेगा मसल बेस, अभी कोई स्पॉन्सर भी नहीं कर रहा है मसल बेस मुझे। साला ये दुख का ख़त्म नहीं होता बे। हेल्थ कार्ड के और मसल बेस के फिश ऑयल में ऑलमोस्ट सेम क्वांटिटी सेम चीज़ है, सब कुछ मिनरल्स वगैरह जो 1000 mg के हेल्थ कार्ड के 1000 mg के मसल बेस के, बट जो मसल बेस का प्राइस है वो अबाउट 500 रुपये और का 500 रुपये है फॉर 60 कैप्सूल्स, एंड हेल्थ कार्ड के लिए वो अबाउट 350 के अराउंड समथिंग पड़ जाता है फॉर 60 कैप्सूल्स। सो ये जो फिश ऑयल के कैप्सूल्स होते हैं ये आपके जो जॉइंट्स होते हैं हड्डियों के जॉइंट्स में साथ में आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करते हैं, जैसे कि आपकी मसल्स में सोरनेस को कम करेंगे, आपकी स्किन को ठीक रखते हैं, जैसे कि गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और बीइंग ए जिम रैट बीइंग ए फिटनेस फ्रीक आपको ऐसा खाना खाना पड़ता है जो कि थोड़ा गर्म होता है क्योंकि उसमें प्रोटीन काफ़ी होता है जैसे कि अंडे चिकन, तो ऐसे खाने खाने से आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है। तो ये फिश ऑयल्स आप डेली 2 फिश ऑयल कंज्यूम कर सकते हो तो आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी, जैसे कि आपकी स्किन पे जो एक्नी होती है उनके होने के चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे। मेरी स्किन पे एक्नी काफ़ी ज़्यादा होती थी और वो अब भी होती हैं, पर अभी देखो मेरी प्यूबर्टी की एज चल रही है और इस एज में एक्नी होना काफ़ी नॉर्मल बात है, पर जैसे फिश ऑयल को यूज़ करना स्टार्ट करा था तो मेरी एक्नी फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है, इतनी दूर से नहीं दिखती है, बस काफ़ी पास से देखोगे तो छोटे मोटे एक दो निशान दिख जाते हैं, वो चलता है प्यूबर्टी की एज में सबको होता है। सो और दूसरी चीज़ जो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है इसकी, क्योंकि आर्म रेस्टिंग की प्रैक्टिस के टाइम पे जो ये वाला पार्ट है हमारा ये काफ़ी ज़्यादा पेन करता है क्योंकि जो काफ़ी ज़्यादा लोड आता है इस वाले पार्ट पे। अगर हम नॉर्मल बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं तो इस टाइम में शायद 10 kg या 15 kg का डंबल यूज़ कर रहा होता अपने बाइसेप्स कर्ल्स के लिए, बट बीइंग ए आर्म रेस्लर अबाउट 30 kg 35 kg तो बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, इतना तो आराम से चलाना पड़ता है। सो काफ़ी ज़्यादा हैवी लोड आता है जिससे कि हमारे जो जॉइंट्स हैं और मसल्स हैं उसमें थोड़ी सोरनेस आती है जिससे कि जिसको ये आराम देता है। सो बहुत हो गया, अब जल्दी से लंच करते हैं और लंच के बाद फिर शाम को मैं आर्म रेस्टिंग की प्रैक्टिस आपको दिखाने वाला हूँ, तो उसमें मैं लगभग 4 to 5 एक्सरसाइजेस दिखाऊंगा जो कि काफ़ी ज़्यादा मेन होती हैं आर्म रेस्टिंग की प्रैक्टिस के लिए। सो अगर कोई चाहता है कि आर्म रेस्टिंग करना तो उन एक्सरसाइज को आप अपने रूटीन में यूज़ कर सकते हो, आपको उसमें आर्म रेस्टिंग के टाइम पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट फील होगा उस वाली एक्सरसाइजेज से। सो उस वाले पार्ट को ज़रूर देखना ताकि आपको वाली एक्सरसाइजेज अच्छे से आ जाए कि हम कौन कौन सी एक्सरसाइजेज करते हैं आर्म रेस्टिंग के लिए। A few moments later.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on this display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grief and put your foot on the gas. Don't never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take. So, अभी आर्म रेस्टिंग की एक एक्सरसाइज है जो कि टॉप रोल की एक्सरसाइज होती है. तो उसके लिए मेरे पास में एक उसका प्रॉपर इक्विपमेंट होता है, मतलब बेल्ट टाइप होती है. तो वो तो नहीं है, तो मैं घर से ये बेल्ट, कपड़े की बेल्ट होती है, तो इसका यूज़ करूँगा. बेल्ट से मैं लगभग 2 से 3 एक्सरसाइज परफॉर्म करता हूँ जो कि टॉप रोल के लिए होती हैं आर्म रेस्टिंग में. Was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grief and put your foot on the gas. Don't never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy. Oh, yeah, I'm gonna get the bell.
priceless. Spread just like a